નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલમાં જેનું નામ છે ડંકા આ પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો સારો લાગે તો લાઈક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન ઓન કરો સુતમા રાગળના નવા વિડિયો પણ આપણે મળતા રહે. તમામ વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પાઠની પીડીએફ જોવા માટે Play Store માંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ STD 11 ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલ માં ઇન્સ્ટોલ કરો. જેમાં આપને ધોરણ 11 તમામ વિષયના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશનની પીડીએફ મળી રહેશે. તો આશા રાખું છું અમારી એપ્લિકેશન આપને ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો. તો ચાલો મિત્રો હવે શરૂ કરીએ પાઠ 19 ડંકા प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए किए पहला प्रश्न कवि किस व्यवस्था की निर्दयताओं को खत्म करना चाहते हैं तो उत्तर होगा ज्यात, व्यवस्था दूसरा प्रश्न कवि इस तरह कवि तरह तरह के धंधे को कैसा बनाना चाहते हैं तो उत्तर होगा क उत्कृष्ट तीसरा कवि के विचार से ब्रह्मांड को कौन चलाता है तो उत्तर होगा क एक ईश्वर चौथा हर इंसान को क्या मिलने से दुनिया मुक्त हो जाएगी तो उत्तर होगा ग समानता दूसरा प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न है कवि कौन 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 सी बात बताना चाहते हैं तो कवि अपने मन की वह बात बताना चाहते हैं जो सच है और सारे शहर के हित में है दूसरा प्रश्न कवि किस व्यवस्था को खत्म करना चाहते हैं तो कवि निष्ठुर जाति व्यवस्था को खत्म करना चाहते हैं। तीसरा प्रश्न स्त्रियों की राह किसने रोक ली है उत्तर स्त्रियों को भगवान ने बुद्धिमान बनाया है पर किसी मूर्ख व्यक्ति ने उनके विकास की राह रोक ली है चौथा प्रश्न ईश्वर के बारे में संघर्ष की गुंजाइश क्यों नहीं है तो ईश्वर के बारे में संघर्ष की गुंजाइश नहीं है क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति उसी ईश्वर की आराधना करता है जो सारी दुनिया का संचालन करता है फिर आपस में लड़ने की क्या जरूरत है प्रश्न तीन दो तीन वाक्य में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न भगवान कवि को किस काम के लिए मदद करेंगे तो कवि जाति व्यवस्था की निर्दयताओं को खत्म करना चाहते हैं इससे दुनिया लोगों के रहने के लिए खुशहाल हो जाएगी वे एक दूसरे की रोजी रोटी में मदद करना चाहते हैं और विभिन्न धंधों को उत्तम बनाना चाहते हैं भगवान कवि को इन कामों में मदद करेंगे दूसरा प्रश्न दुनिया खुशहाल कब होगी तो देश में हर जगह जाति व्यवस्था का बोलबाला है इस निर्दयता में लोग पीस रहे हैं जाति व्यवस्था की निर्दयताए समाप्त हो जाने पर दुनिया खुशहाल हो जाएगी तीसरा प्रश्न संसार से अज्ञान के अंधकार को औरतें कैसे भगा देगी तो औरतें बुद्धिमान होती है यदि औरतों की बुद्धिमानी को बढ़ावा दिया जाए तो वे संसार के, अज्ञान के अंधकार को भगा देगी चौथा प्रश्न दुनिया इतनी बड़ी क्यों है उत्तर दुनिया बहुत बड़ी है उसमें सभी मनुष्यों को भाई भाई की तरह रहना चाहिए दुनिया इतनी बड़ी इसलिए है कि इसमें सभी लोग अच्छी तरह बस सके और रह सके पांचवा प्रश्न कवि आदमी के हक के बारे में क्या कहते हैं तो कवि दुनिया के हर इंसान को समानता देने के पक्ष में है वह कहते हैं कि कभी भी कोई किसी का हक ना मारे प्रश्न चार पांच छह पंक्तियों में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न डंका काव्य के आधार पर कवि क्या सीख देना चाहते हैं? उत्तर डंका काव्य में कवि श्री भारती कहते हैं कि दुनिया के लोगों को खुशहाल बनाने के लिए जाति व्यवस्था रूपी निष्ठुरता को समाप्त किया जाए स्त्रियों की बुद्धिमत्ता पर विश्वास किया जाए और उनके प्रति हो रहे अन्याय को दूर किया जाए स्त्रियों को पुरुषों के समान ही विकास का अवसर दिया जाए सारी दुनिया में एक ही ईश्वर की सत्ता है फिर धर्मों के नाम पर लड़ने की क्या जरूरत है लोग जगह के लिए युद्ध न करे कोई किसी का हक न मारे और सब समानता और स्वतंत्रता पूर्वक प्रेम भाव से रहे इस प्रकार डंका काव्य में कवि लोगों को प्रेम समानता स्वतंत्रता और भाईचारे का संदेश देते हैं प्रश्न दो अच्छा जीवन किसे कहते हैं तो जिसमें जाति व्यवस्था के आधार पर लोगों से की भावना रखते हो जहां स्त्रियों के प्रति अन्याय न किया जाता हो और उन्हें भी विकास का पूरा अवसर दिया जाता हो जहां धर्मों को लेकर आपसी संघर्ष न हो और लोग भाई भाई की तरह प्यार से रहते हो जहां सबको भरपेट भोजन मिलता हो और शिक्षित लोग परिश्रम करके जीते हो जहां सबको समानता का दर्जा मिलता हो और सबको स्वतंत्रता से जीने का अधिकार हो ऐसे देश और समाज के जीवन को अच्छा जीवन कहते हैं तो सोलन थे आगर स्वाधेय सोलवा जरूर सब्सक्राइब करो पीडीएफ जो प्ले स्टोर एप्लीकेशन विश्व गुरु एस टी डी बार डाउनलोड करो જેમાં આપને ધોરણ અગિયાર તમામ વિષયના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશનની પીડીએફ મળી રહેશે તો આશા રાખો છો અમારી એપ્લિકેશન આપને ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો ફરી મળીશું નવા પાઠ સાથે પાઠ 20 ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો